कैसे लग रहे बता। अच्छे लग रहे हैं लेकिन थोड़े ऐसे बिगाड़ ले। तो विपिन का क्या काम है? साले कुछ तो मारे नहीं है। 8 मारे हैं सीधा पूरे। 8 और क्या 8 ही तो मारे, कौन से तुमने ज्यादा मार लिए? और अगर वो चिल्ला रही तू शांत हो जाना या इधर उधर हो जाना तो लड़ाई अपने और आप मैं ही क्या बंद हो करूँगा? जाएगी। मैं तो तेरा तो अभी भी लड़ाई मेरी तो शादी ही नहीं है यार। तेरा तो कुछ भी नहीं है बेटा। मेरी भी तो बनती है ना भाई। ठीक है, सब हाँ देखते हैं विष्णु भाई क्या करते और फिर इसको देखेंगे। ये नहीं, मैं ऐसे 2 कुछ पुशअप तो मार ही देंगे। हैं। मैं ऐसे कुछ नहीं करता। और मैं हम मेरा तू एक काम कर लिया 50 मारेगा भाई। वो कुत्ता है ना उसके कान पकड़ के देख ले एक बार। मैं भी मैं तो पहुंच ही नहीं रही। उछल के मैं से नहीं हो रही। बहुत थक गया हूँ, एनर्जी खत्म। काहे की दोनों क्या किया सा? डोले देखे थे? अरे भाई मेरी भी डोले देख। हमसे ज्यादा है उनके भाई। और क्या डोला हाँ। विष्णु पिटाई खाएगा तू। ले भाई, देखो मैंने ये पप्पी उठा। ए तुम साले चुम्मी ले रहा है। एक चुम्मी ले रहा है मेरी। अरे पंकज को पता चलेगा मारेगा बहुत तेज तेज कि मेरे हाँ भाई। कोई और कर रहा है इसका। देख काटने की कोशिश कर रहा, मार दूं मैं। वो आगे मम्मी गई है। देख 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 साले मार दिया। मेरे बच्चे हाँ, हरामी कैसे होता है उसकी मम्मी आगे दूर। भाई? ये लेस कैसी तैसी करते होगा। कर लेन देना, जान देना, कुछ नहीं हो रहा भाई। नया नए लेस मिलते नहीं, नहीं तो नए लेस ले लेता मैं तो। मेरे देख मेरे तो नए ये लोग स्टिंग दिला रहे हैं मुझे, भाई उल्टा मैं स्टिंग दिला रहे हैं ये लोग और मुझसे ही पैसे मांग रहे हैं। देख लो मुझे स्टिंग पिलाने की जगह मुझसे ही पैसे मांग को रहे दे दिया भाई उससे। जो जो भी करूं हैं। मेरा स्टिंग जाएगा फैमिली पे। देख भाई मोटा पैसा है, देख देख रख लिया अंदर। खोलियो मैं ताकत नहीं हूँ। अबे उसके में भी ताकत है, इसकी शादी होने वाली वैसे। बोले कि वो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखो ना, बाय बाय। लाइक कमेंट ये रेशमा के सब्सक्राइब। बच्चे ओके बाय। विपिन अंकल।